क्या होगा अगर आपके पीछे एक कोमोडो ड्रैगन पड़ जाए? सबसे पहले ये जान लो कि कोमोडो ड्रैगन अकेले खड़े जानवर का ही शिकार करता है, इसीलिए गलती से भी अकेले नहीं बल्कि ग्रुप में जाना। लेकिन अगर ग्रुप में रहने के बाद भी वो कोमोडो ड्रैगन आपके ही पीछे पड़ जाए तो सबसे पहले भागो, लेकिन सीधे नहीं बल्कि जिगजैग डायरेक्शन में, क्योंकि कोमोडो ड्रैगन्स इतनी तेजी से दिशा नहीं बदल सकते। और अगर फिर भी वो पास आकर आपको काट ले तो उसकी आंखों पर हमला करो, पत्थर या लकड़ी से उसे मारो, इससे वो परेशान होकर आपको छोड़ सकता है। इसके बाद जितना जल्दी हो सके हॉस्पिटल जाओ, क्योंकि अगर आपने लेट किया तो जहर आपके शरीर में फैलकर आपकी जान ले सकता है।